आईसीसी ने पाक जनूबी अफ्रीका मैच में डीआरएस सिस्टम की गलती तस्लीम कर ली। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने भारत में जारी वर्ल्ड कप के दौरान पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान खेले गए अहम मैच में डीआरएस सिस्टम की गलती तस्लीम कर ली। गुज़िश्ता रोज चेन्नई में खेले गए मैच में जनूबी अफ्रीका ने पाकिस्तान को सनसनीखेज मुकाबले के बाद 1 विकेट से शिकस्त दी थी। एक मौके पर पाकिस्तान को जीत के लिए 1 विकेट और जनूबी अफ्रीका को 8 रन दरकार थे। ऐसे में हारिस रऊफ की एक गेंद जो जनूबी अफ्रीकी बैटर तबरेज शमसी के पैड पर लगी तो पाकिस्तान की जानिब से एलबीडब्ल्यू की जोरदार अपील की गई। ताहम अंपायर की जानिब से कोई जवाब न दिया गया, जिस पर पाकिस्तान ने रिव्यू लिया। रिव्यू में देखा गया कि गेंद स्टंप्स से टकरा रही है, लेकिन इसका आधे से ज्यादा हिस्सा बाहर है, जिसके बायस कवानीन के तहत अंपायर के फैसले को बरकरार रखते हुए थर्ड अंपायर ने तबरेज शमसी को नॉट आउट करार दिया। इस फैसले पर साबिक भारतीय क्रिकेटर हरभजन सिंह ने भी आईसीसी पर कड़ी तनकीद करते हुए कहा कि बुरी अंपायरिंग और कवानीन पाकिस्तान की शिकस्त की वजह बने।